हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है 29 जुलाई 2022 को। तो पूरा नोटिफिकेशन देखेंगे, पेशेंस बनाए रखें, पूरा नोटिफिकेशन देखें। रिजल्ट आया है ये। तो यहाँ पे देखिए, हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ 14 पोस्टें थी। मतलब ये जनरल अनरिजर्व की 12 थी और ओबीसी अनरिजर्व की 2 थी। तो 14 पोस्टें थी। स्टेनोटाइपिस्ट जिसका पोस्ट कोड है 823। द रिक्वेशन टू फिल अप दिस पोस्ट वर रिसीव फ्रॉम द मेंबर रियल इस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी HP डिप्टी कमिश्नर कुल्लू डिप्टी कमिश्नर। ये आप पढ़ सकते हैं डिटेल में। बाकी यहाँ पे देखते हैं मेन ऑन द बेसिस ऑफ द मेरिट ऑफ रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट हेल्ड ऑन 9/10/2021 को हुआ था। 293 कैंडिडेट वर कॉल्ड इन 120 फॉर स्किल टेस्ट। 293 कैंडिडेट को बुलाया गया था स्किल टेस्ट के लिए, विच वर कंडक्ट ऑन 9 से 12 मई को हुआ था 2022। इन विच 157 कैंडिडेट अपियर, 157 कैंडिडेट इसमें आए थे, मतलब टाइपिंग टेस्ट देने। एंड 136 रिमेन एबसेंट। तो आउट ऑफ 157 कैंडिडेट 78 कैंडिडेट क्वालिफाई द स्किल टेस्ट। आउट ऑफ 78 स्किल टेस्ट क्वालिफाई कैंडिडेट 49 कैंडिडेट इन द रेशो ऑफ 1:3 and 1:4 bearing the following roll number in their respective category have been shortlisted for the further selection process evaluation process on the basis of the merit objective type screening test। तो मतलब रिटर्न के हिसाब से मेरिट बनाई है इन्होंने। तो 49 कैंडिडेट के रोल नंबर दिए गए हैं यहाँ फ्रेंड्स। तो मैं जूम करता हूँ, अपने रोल नंबर चेक कर ले। और ये देख लीजिए, 8230000181 से लेकर 8230061116 तक 49 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। सो कॉन्ग्रेचुलेशन ऑल ऑफ यू फ्रेंड्स। वीडियो को पॉज करके अपने मेरे नंबर चेक कर ले। आपको कोई भी मतलब PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है और वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे देख लीजिए 49 कैंडिडेट के रोल नंबर दिए गए हैं। द रिजल्ट इज़ ऑल्सो अवेलेबल ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट। तो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए 15 मार्क्स इवैल्यूएशन प्रोसेस विद रिस्पेक्ट टू द सक्सेसफुल कैंडिडेट विल बी कंडक्ट ऑन 20 सितंबर 2022। तो 20 सितंबर को होगा आपका जो इवैल्यूएशन प्रोसेस है इन द प्रीमिस ऑफ HPSSC हमीरपुर 9:30 बजे। तो याद रखें फ्रेंड्स, कौन सी पोस्ट है ये, 2 मिनट में भूल गया इसका ना। स्टेनोटाइपिस्ट जिसका पोस्ट कोड है 823। तो इसका जो इवैल्यूएशन होगा ये होगा 20 सितंबर 2022 को हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस में 9:30 बजे। तो अपने पास जितने भी आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है जो भी इस पोस्ट के रिगार्डिंग इन्होंने RNP रूल के हिसाब से उसको मतलब फोटो स्टेट करा ले, उसको सेल्फ अटेस्टेड करा ले। और जब आपने एप्लीकेशन मतलब फॉर्म भरा था, इसकी वेबसाइट पर जाके लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म भी डाउनलोड कर ले। और हिमाचली सर्टिफिकेट, आधार कार्ड और जितने भी आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट है सारे लेके जाए 9:30 बजे 20 सितंबर 2022 को हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस में। सो फ्रेंड्स, यही था एक नोटिफिकेशन। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए, सपोर्ट करें। आप भी हिमाचल से, मैं भी हिमाचल से हूँ, तो सपोर्ट तो बनता है। सो फ्रेंड्स, यही था नोटिफिकेशन। सो थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।